बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। डियर स्टूडेंट्स, वी हैव रिवाइज एक्सरसाइज 2.1 एंड 2.2 इन लास्ट लेक्चर। सो टुडे वी विल टेक अ रिवीजन ऑफ एक्सरसाइज नंबर 2.3 एंड 2.4। बिकॉज बिफोर स्टार्टिंग एक्सरसाइज 2.5 क्वेश्चन नंबर 2 टू ऑनवर्ड, इट्स कंपल्सरी टू अंडरस्टैंड वेल the questions of exercise 2.1 till 2.4. Derivative of any constant is zero, and derivative of any variable with respect to itself is equal to 1. While power rule is applied on any function when there is any variable present here with some power, having some power, just like a x raised to power n. So derivative of this function is, first of all, write power n, then variable x as it is, power decreased by 1, and derivative of this base of this variable with respect to itself is 1. While in second case, y raised to power n, this is another function, same case is here, power written in start and variable as it is, and the power of the variable decreasing by 1, and the derivative of this variable with respect to d over dx. So it is dy over dx, it is not equal to 1, okay? Now derivative of y with respect to x not equal to 1, so it returns dy over dx. While derivative of any variable with respect to itself is 1. In next condition, derivative of just like function ax plus b whole power n, so we will write first of all power, after that ax plus b function as it is, and the power decreased by 1, and then derivative of this function ax plus b. After that we will apply the derivative on each term. As derivative is a linear function, it can operate on all terms separately. So this is known as power rule. So when there is any function present here with power, we will apply power rule. When two functions are present in multiplication form, then we will apply product rule. In product rule application, first function written as it is, you can write any one function in start, okay, as it is. So first I have written first function, while derivative of second function plus second function whose derivative you have taken here, written as it is, and derivative of first function. This is known as product rule. We will apply it when there are two terms given in multiplication form, just like in f of x and g of x. While if the two terms are present, one is in numerator, second one is in denominator, then we will apply quotient rule. And according to quotient rule, in whole power denominator, the denominator term is written with square. The square of the denominator term is written in whole this statement, while denominator term written first, while derivative of numerator term minus numerator term written as it is, while derivative of denominator term, and all these terms are divided by the square of the denominator term. This is known as quotient rule. While if any term is written 1 over in this form, for example x raised to power minus 1, okay, if this is its reciprocal of it, so derivative of 1 over g of x is equal to d over dx g of x raised to power minus 1. So we will apply here now power rule. And what's power rule? In start, written power minus 1, and the power decreased by minus 1, g of x minus 1, minus 1, minus 2, and then derivative of this term. Then g dash, this dash represents d over dx. Okay, this is another abbreviation of derivative. We will write dy over dx and g dash x. So we can write finally, according to reciprocal rule, minus g dash x over gx square. Second year, अगर आपके पास कोई भी question इस तरह के term हो जिसकी power हो, जैसे x raised to power 4, x raised to power cube, x square, just like here, तो वहाँ पर आप separately derivative को आपने in all terms पर apply कर देना है, ठीक है? अब ज़रूरी नहीं है यहाँ पर x raised to power 4 ही हो, x raised to power 6 भी हो सकता है यहाँ पर, ठीक है, x raised to power यहाँ पर 7 भी हो सकता है सेपरेट, यानी लेकिन इस तरह के अगर आपको कोई शेप नज़र आए क्वेश्चन की, तो देन यू विल अप्लाई डेरिवेटिव सेपरेटली ऑन ऑल गिवन टर्म्स, एंड आफ्टर दैट अप्लाई पावर रूल,
and you know very well about power rule. This is the simple calculation of the derivative of this term. Same case is here again, but power is now minus negative. X raised to power minus 3 plus 2x raised to power minus 3 by 2 plus 3 constant. Okay, so same यहाँ पे भी ऐसे ही करना है. आपने डेरीवेटिव को सेपरेटली ऑल टर्म्स पे अप्लाई कर देना है. डेरीवेटिव इज़ अ लीनियर फंक्शन, इट कैन ऑपरेट सेपरेटली ऑन ऑल टर्म्स, राइट. टू जो है ये कॉन्स्टेंट है, इसको आपने साइड पे राइट कर दिया और डेरीवेटिव आपने अप्लाई किया इस वेरिएबल पर x raised to power minus 3 by 2. और डेरीवेटिव है ये 3. अब आप कहेंगे ये 3 जो है इसको क्यों नहीं साइड पे राइट किया, क्योंकि इसके साथ कोई वेरिएबल नहीं है, इसलिए डेरीवेटिव कॉन्स्टेंट पर ही अप्लाई होगा. एंड द डेरीवेटिव ऑफ एनी कॉन्स्टेंट इज़ ज़ीरो. आफ्टर सिंपल कैलकुलेशन है आपकी. इस तरह के किसी भी क्वेश्चंस आपको आ जाएं जो सेम जिनकी स्टेटमेंट की इनसे सिमिलरिटी हो, तो उनको आपने इसी तरह से हैंडल करना है. जस्ट लाइक इन दिस क्वेश्चन, वाई इज इक्वल ए प्लस एक्स और ए माइनस एक्स. यू कैन जज फ्रॉम दी स्टेटमेंट देर आर टू टर्म्स गिवन इन डिनोमिनेटर फॉर्म. वन इज इन न्यूमिनेटर, सेकेंड वन इज डिनोमिनेटर. सो यू कैन अप्लाई नाउ हियर क्वेश्चन रूल. ओके, क्वेश्चन रूल तो अप्लाई करेंगे, लेकिन आपको क्वेश्चन रूल अप्लाई किस तरह करते हैं वो लर्न होना चाहिए इस केस में, कि आपने क्या करना है. फर्स्ट ऑफ ऑल आप राइट करेंगे डिनोमिनेटर टर्म डेरिवेटिव ऑफ न्यूमिनेटर टर्म माइनस साइन, वाइल इन प्रोडक्ट टूल प्लस साइन, इन क्वेश्चन टूल माइनस साइन. जिसका डेरिवेटिव आप ले चुके हैं, आप उस टर्म को आप ऐसे ही राइट कर देंगे एज इट इज़, और डेरिवेटिव लेंगे आप दूसरी टर्म का जिसका आपने डेरिवेटिव नहीं लिया. जस्ट लाइक ए माइनस एक्स, ए माइनस एक्स रिटर्न स्टार्ट डेरिवेटिव ऑफ ए प्लस एक्स न्यूमिनेटर टर्म माइनस न्यूमिनेटर टर्म नाउ रिटर्न एज इट इज़ एंड डेरिवेटिव ऑफ डिनोमिनेटर टर्म एंड ऑल दिस टर्म इन ऑल डिनोमिनेटर इज स्केयर ऑफ द डिनोमिनेटर टर्म ए माइनस एक्स स्केयर, ए माइनस एक्स होल स्केयर. ठीक है, अब सिंपल कैलकुलेशन है. ए माइनस एक्स एज इट इज़ डेरीवेटिव आप इसका लेंगे. सेकेंड में आपने माइनस साइन को जब तक आप अंदर मल्टीप्लाई नहीं कर देते, आप यहाँ पर ब्रैकेट रखें, आप एक ब्रैकेट यहाँ पे अप्लाई करें. उसके बाद a प्लस एक्स एज इट इज़ राइट करें और a माइनस एक्स का डेरिवेटिव राइट कीजिए. अब ये जो माइनस वन है, इसको पहले ब्रैकेट की टर्म के साथ डील करना है. आफ्टर दैट आपने ब्रैकेट को ओपन करना है और माइनस को ऑपरेट करना है अंदर फंक्शन पर. ओके, सिंपल कैलकुलेशन है. जस्ट लाइक आपने देखना है, अगर एक न्यूमिनेटर में रिटर्न है टर्म दूसरी डिनोमिनेटर में है, तो आपने अप्लाई करना है ना पावर रूल आएगा यहाँ पे, ना प्रोडक्ट रूल आएगा, क्वेश्चन रूल. यू विल अप्लाई क्वेश्चन रूल एंड लर्न दिस क्वेश्चन रूल. Now observe the statement carefully and tell me by applying which rule you can calculate the derivative of this term. Yes, there is 2x minus 3 over 2x plus 1. One term is numerator, second term is in denominator. Yes, very good. So you will apply a quotient rule. Okay, so this is the simple calculation of this question by using quotient rule. डियर स्टूडेंट, देर आर सम क्वेश्चंस कि जिनको पर कोई रूल अप्लाई करने से पहले उनके अगर फर्दर सिंप्लीफिकेशन कर ली जाए तो वो ज़्यादा ईजी होता है. जैसे यहाँ पे आप देख सकते हैं स्केयर है, और स्केयर फार्मूला आपको पता है किस तरह से ओपन करते हैं. तो इस तरह के क्वेश्चन अगर कोई हो, तो आपने पहले क्या है, इसका जो फार्मूला है अगर आपको ओपन करना आता है तो आप उसको ओपन कीजिए. ए स्केयर प्लस बी स्केयर माइनस टू ए बी. ओके, अब यहाँ पे आप देखते हैं कि स्केयर रूट स्केयर से कैंसिल हो गया एक्स, स्केयर रूट स्केयर से कैंसिल वन ओवर एक्स, स्केयर रूट एक्स ओवर वन ओवर स्केयर रूट एक्स कैंसिल एट माइनस टू. तो आप देख सकते हैं एज कम्पेयर टू दिस टर्म, ये वाली जो टर्म है ये ज़्यादा सिंप्लीफाइड टर्म आपको नज़र आ रही है. एक्स प्लस एक्स रेज़ टू पावर माइनस वन माइनस टू, एक्स को जब डिनोमिनेटर से न्यूमिनेटर में राइट किया आपने, तो इसकी पावर माइनस वन बन गई. अब आप अगर इसको इसका डेरिवेटिव कैलकुलेट करें तो आपके लिए ज़्यादा इजी है. जैसे x का डेरिवेटिव विद रिस्पेक्ट टू इट्स सेल्फ वन हो जाएगा, x रेज टू पर माइनस वन है तो यहाँ पर माइनस वन की जगह पर यहाँ माइनस x रेज टू पर माइनस टू बन जाएगा, और ये कांस्टेंट है इसकी जगह इसका डेरिवेटिव क्या होगा, ज़ीरो होगा. तो कुछ क्वेश्चंस में आपने टिपिकली ये देखना होता है कि इस क्वेश्चन को का डेरिवेटिव हम डायरेक्ट लेने की बजाय फर्दर इसकी सिंप्लीफिकेशन कर लें. ठीक है, ये जस्ट आपको सारे पार्ट्स नहीं करवाए गए, आपको जो है एज अ सैम्पल कुछ पार्ट्स हैं, और जो रिमेनिंग पार्ट्स होंगे आपने इनके मेथड की हेल्प से वो खुद सॉल्व करने होंगे.
इन क्वेश्चन नंबर 7 आप देख सकते हैं कि यहाँ पर भी 1 प्लस स्केयर रूट एक्स इंटू एक्स माइनस एक्स रेज पर 3/2 ओवर स्केयर रूट एक्स, ये क्वेश्चन है। इधर आप अगर डायरेक्ट पावर रूल अप्लाई करना चाहें, प्रोडक्ट रूल अप्लाई करें या क्वेश्चन रूल अप्लाई करें, तो ये कॉम्प्लिकेटेड है कि आप डिसाइड नहीं कर सकते कि पहले इन दोनों पे प्रोडक्ट रूल अप्लाई किया जाए, फिर इसके ऊपर क्वेश्चन रूल अप्लाई किया जाए। तो ये इस तरह के क्वेश्चन में भी फर्स्ट हम क्या करेंगे, इनकी सिंप्लीफिकेशन की तरफ आएंगे। सिंप्लीफिकेशन किस तरह से करना है, सेकेंड टर्म 1 प्लस स्केयर रूट एक्स और फर्स्ट टर्म 1 प्लस स्केयर रूट एक्स और फ्रॉम सेकेंड टर्म वी हैव टेकन एक्स कॉमन। ओके, क्वेश्चन को देखिए अपने स्टेटमेंट को, और हमने x कॉमन लिया, सो इन ब्रैकेट लेफ्ट बिहाइंड 1 माइनस x रेज पर 1/2, सो वी कैन राइट इट एज x इन स्टार्ट 1 प्लस स्केयर रूट x एज इट इज वाइल 1 माइनस x रेज पर 1/2, सो 1 माइनस स्केयर रूट x, ओके, एंड डिवाइडेड बाय स्केयर रूट x, दिस टर्म इज डिवाइडेड बाय स्केयर रूट x, दिस वन। द फॉर्मूला ऑफ a स्केयर माइनस b स्केयर, 1 टाइम प्लस 1 टाइम माइनस, सो वी कैन राइट इट एज ए स्केयर माइनस बी स्केयर, 1 माइनस स्केयर रूट एक्स स्केयर, ओके, 1 टाइम प्लस 1 टाइम माइनस, दिस इज द फॉर्मूला ऑफ ए स्केयर माइनस बी स्केयर, सो आई हैव रिटन इट इन द फॉर्म ऑफ फार्मूला। वाइल दिस एक्स, ये जो एक्स है अगर इसको इस फॉर्म में राइट किया जाए स्केयर रूट एक्स स्केयर, तो ये भी तो ठीक है क्योंकि स्केयर से स्केयर रूट कैंसिल हो जाएगा, बाकी रिमेनिंग आपस एक्स ही है, सो हमें कोई इशू नहीं है इस फॉर्म में इसे राइट करने में। ओके, सो नाउ यहाँ पे स्केयर है और डिनोमिनेटर में भी आप देख रहे हैं स्केयर रूट एक्स है, ये भी स्केयर रूट एक्स है। सिंप्लीफिकेशन के बाद आपके पास है स्केयर रूट एक्स 1 माइनस एक्स, स्केयर इज कैंसिल आउट विद द स्केयर रूट एंड लेफ्ट बिहाइंड एक्स रेज पर 1/2, 1 माइनस एक्स, एक्स पर 1/2 मल्टीप्लाई बाय 1, एक्स रेज पर 1/2 मल्टीप्लाई बाय एक्स, एक्स रेज पर 3/2 बाय अप्लाइंग पावर रूल। नाउ वैन यू अब देखें, आप सिंपली फ़ौरन जज कर सकते हैं कि ये पावर है एक्स रेज पर 1/2, एक्स रेज पर 3/2, तो सिंपल आपके पास सिंप्लीफाइड फॉर्म है कि अभी इस तरह की कॉम्प्लिकेटेड टर्म नहीं है जैसे कि स्टार्ट में आपके पास थी। स्टार्ट में आपके पास जो टर्म थी इस कॉम्प्लिकेटेड फॉर्म में थी, कि इसका डेरिवेटिव लेना ज़्यादा ईजी है या आप इसका डेरिवेटिव ईजीली ले सकते हैं, तो ऑब्वियसली ये टर्म बहुत ईजी है, इसलिए कुछ क्वेश्चन को हमें फर्स्ट सिंप्लीफाई करना होता है। अब इसका डेरिवेटिव आप लेंगे, सिंपली डेरिवेटिव इज अ लीनियर फंक्शन, इट कैन ऑपरेट सेपरेटली ऑन ऑल टर्म्स, तो आपने सेपरेटली इसका डेरिवेटिव लिया एंड यू आर रिक्वायर्ड डेरिवेटिव इज दिस वन। नेक्स्ट क्वेश्चन, आप नेक्स्ट क्वेश्चन में मैं आपको हिंट देती हूँ, एक्स स्केयर प्लस 1 और एक्स स्केयर माइनस 3, ये वन टर्म इज इन नोमिनेटर, सेकेंड टर्म इज इन डिनोमिनेटर, सो यू कैन सॉल्व इट डायरेक्टली बाय अप्लाइंग कोशेंट रूल। वाइल नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 12, स्केयर रूट 1 प्लस एक्स और स्केयर रूट 1 माइनस एक्स, इट इज़ क्लियर, इट इज वी कैन टेक इट्स डेरिवेटिव, वी कैन सॉल्व इट बाय यूजिंग विच रूल, यू कैन सी हियर वी विल अप्लाई क्वेश्चन रूल हियर, ओके, बट इफ़ वी राइट दिस कंप्लीट इन द टर्म ऑफ पार, 1 प्लस एक्स हैज़ पार 1/2, 1 माइनस एक्स हैज़ पार 1/2, सो वी विल राइट इट 1 प्लस एक्स और 1 माइनस एक्स रेज्ड पर 1/2। सो सबसे पहले हम इसमें क्या करें, क्वेश्चन रूल तो अप्लाई करना ही है, लेकिन इसको थोड़ा सिंप्लीफाई करते हैं कि अगर इस पर पावर रूल अप्लाई किया जाए तो 1/2, 1 प्लस एक्स और 1 माइनस एक्स, 1/2 माइनस 1 एंड देन डेरिवेटिव ऑफ दिस टर्म, क्योंकि अगर इस तरह इस पर क्वेश्चन रूल अप्लाई हम करें तो यहाँ पावर भी है 1/2, ठीक है, फिर हमें पावर से कॉम्प्लिकेशन हो सकती है, तो इसलिए सिंपल ये है कि पहले इस पर पावर रूल अप्लाई करके पावर को स्टार्ट में राइट कर लिया जाए, उसके बाद आप देखें यहाँ पे पावर नहीं है, आप सिंपली इस पे क्वेश्चन रूल अप्लाई कर सकते हैं, सो इट मींस वी हैव यूज्ड फर्स्ट, वी हैव डील दिस क्वेश्चन फर्स्ट विद पावर रूल एंड सेकेंडली विद अप्लाइंग बाय अप्लाइंग क्वेश्चन रूल। तो ऐसे और भी क्वेश्चन हैं, क्वेश्चन के पार्ट हैं जिनको आपने इस तरह से सॉल्व करना है, और फाइनली जो है आपने अब इसको खुद सॉल्व करके आंसर को मैच करना है। क्वेश्चन नंबर 11 में भी आपने क्या करना है, इसी तरह से डिफ्रेंशिएट करना है और उस पर क्वेश्चन रूल अप्लाई करना है, क्योंकि 2x माइनस 1 ओवर एक्स स्क्वायर प्लस 1 1/2, सिंपली आपने क्वेश्चन रूल अप्लाई करना है, जस्ट क्वेश्चन रूल अप्लाई करते हुए आपने स्टेप्स को क्लीनली ऑब्जर्व करना है कि कहीं पे आपसे कोई मिस्टेक ना हो जाए, अदरवाइज सिंपल कैलकुलेशन है डेरिवेटिव की और ये आपका फाइनल डेरिवेटिव है। क्वेश्चन नंबर 13, सेम मेथड जस्ट लाइक क्वेश्चन नंबर 10, फर्स्ट ऑफ ऑल राइट पावर कॉमन, एक्स स्क्वायर प्लस 1 और एक्स स्क्वायर माइनस होल पावर 1/2, अप्लाई पावर रूल
in start and after that in remaining term apply quotient rule. So these are steps to take handle this question to calculating its final derivative. So do practice of this question. This is very important question. In question number 14, that is important long question. First of all, rationalize the question, and after rationalization, you have simplified the term, the given statement, and now differentiate with respect to x. 1 minus x square raised to power 1 by 2 over x by applying quotient rule. Okay, the denominator term is written with square of the denominator term, while derivative of numerator term minus numerator term as it is and derivative of denominator term. So now following these steps, solve this question carefully, and finally this one is the derivative of this question. Dear students, now I have summarized first 15 questions of exercise 2.3 in this lecture. So this is your homework. Do practice at least 2 times of each question. Fi amanillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.